अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं पैरेट ब्रीड पॉइंट चैनल। दोस्तों, आज की ये वीडियो उन पेयर के हवाले से है जो ब्रीड नहीं करते। यानी हमने कॉलोनी लगाई या हमने 1 बाय 1 लगाया, जैसे भी पेयर लगाए और वो ब्रीड नहीं कर रहे, वो आराम से बैठे हैं, ना वो बीमार हैं भी तंदुरुस्त, लेकिन ब्रीड नहीं करते। ये बात मैंने कल अपनी कॉलोनी वाली वीडियो में बताई थी कि उन पेयर का, उन जोड़ों का जो चलते नहीं हैं, उनकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों, कल की वीडियो के बाद मुझे मैसेजेस आ रहे हैं कि हमने 1 बाय 1 लगाए हुए हैं, तो क्या हम कॉलोनी लगा दें, हम कॉलोनी में छोड़ दें उनको भी। तो दोस्तों, ऐसा हरगिज़ आपको करने की ज़रूरत नहीं है। इन दोनों बातों का आपको इसी वीडियो में आंसर मिलेगा। दोस्तों, मुझे एक मैसेज आया एक दोस्त का, उसने कहा मैंने 1 बाय 1 पेयर लगाए हुए हैं, आपने एक कल वीडियो बनाई है उसमें आपने कॉलोनी बनाने का एक सही तरीका बताया है, तो क्या मैं 1 बाय 1 से कॉलोनी बना के ना छोड़ दूँ। तो दोस्तों, ये बिल्कुल गलत है, ऐसे बिल्कुल ना कीजिएगा। ये जो पेयर नहीं चलते, ये इसी वजह से नहीं चलते क्योंकि हम बड़े पेयर लेके आते हैं, वो पीछे ब्रीड कर रहे होते हैं और नई जगह पे आके वो बिल्कुल रुक जाते हैं। उसकी वजह ये है कि पीछे सेट होते हैं, पिछली जगह को जल्दी भूलते नहीं हैं। तो दोस्तों, यही वजह है उनकी ना चलने की। अगर हम चलते हुए पेड़, जहाँ पेड़ सेट हैं, एक जगह ब्रीड कर रहे हैं, उनको उठा के हम कॉलोनी में या नई जगह पे छोड़ देंगे तो एक दफ़ा से रुक जाएंगे दोस्तों, ब्रीड नहीं करेंगे। ये उनकी ब्रीड ना करने की सबसे बड़ी वजह होती है। दोस्तों, हमें करना क्या है, जहाँ पेड़ सेट हैं, जहाँ पेड़ चल रहे हैं, ब्रीड कर रहे हैं, खुश हैं, हमें उनको वहीं रहने देना है, चाहे वो 1 बाय 1 है, चाहे वो कॉलोनी है। और याद रखिए, कोई भी चीज़ जो है वो गलत नहीं है, कॉलोनी भी गलत नहीं है और 1 बाय 1 भी गलत नहीं है। जहाँ पेयर सेट है उसको वहीं आप रखें, वहीं चलने दें उसको। और रही बात कॉलोनी की, उन पेयर की, वो दोस्तों यही बात है कि हम जहाँ से लेके आते हैं वहाँ उन्होंने न जाने कैसे रखे होते हैं, वहाँ वो चल रहे होते हैं, वहाँ उनका दिल लगा होता है। लेकिन यहाँ आके हमारे केज में हम 1 बाय 1 भी लगा दें, चाहे कॉलोनी भी लगा दें, लेकिन यहाँ आकर वो अपना दिल नहीं लगाते, और यही उनकी मेन वजह है ना चलने की। तो सवाल ये है कि हमें क्या करना है दोस्तों। हमें ये करना है कि हमें उनकी खिदमत करना है, हमें उनको खुश करना है, हमें उनकी ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करनी है। खिदमत कैसे करनी है, उनको खिलाना पिलाना है, उनको हरा डालना है, उसको मुख्तलिफ जो दाने डालने हैं, अपने कंगनी डालें, बारीक कंगनी डालें, मोटी कंगनी का मिक्स सीड डालें, उनको आप चने की दाल जो है वो भिगो कर डालें, उनको आप गंदम डालें। उनकी जितनी खिदमत करेंगे वो खुश होंगे, फिर वो ब्रीड करने लग जाएंगे। ठीक है दोस्तों, एक तो नई जगह होती है, फिर एक खुराक नहीं होती है, दोनों ये तब्दीली की वजह से वो रुके होते हैं। कुछ पेयर जो होते हैं वो आके दिल लगा लेते हैं फ़ौरन, और कुछ दिल नहीं लगाते दोस्तों। यही इनकी वजह है मेन ना चलने की। तो आपका काम यह है कि हम उनकी खिदमत करें, उनको खुराक डालें, उनको अच्छी खुराक डालें, और आहिस्ता आहिस्ता से इंशाल्लाह वो भी ब्रीड करने लग जाएंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।